ਕਦੋਂ ਨਿਬੜਨਾ ਤੇਰਾ ਭਰਾ, 10 ਵਜ ਗਈ ਇੰਨਾ ਉਠਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਰੋਗ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਫੜ ਕੇ ਤੇਰੇ ਕੌਣ ਮਾਰਦੇ ਸਾ ਤੂੰ? ਰਾਤੀ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਜਣਾ ਉੱਠ ਕੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਬੂਹੇ ਉਤਰਿਆ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਲਿਆ? ਉਹ ਨੀਂਦ ਚ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਸੌਂ ਗਿਆ। ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਬਰਫ ਪਈ ਉੱਤੇ ਲੋਕ ਲਾ ਦੇ ਬਿਲੇ ਆ ਕਿਤੇ ਬੈਗ ਬੈਗ ਚੁੱਕੋ। ਅੱਛਾ ਮੇਰਾ ਵਾ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚਲੋ ਆਹ ਟਾਵਰ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਰਾਹ ਨਿਕਲਦਾ ਉੱਥੋਂ। ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਾ ਸੀ? ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਿੱਲੇ ਨੇ ਬੜੀ ਹਾਂ ਮਾਰੀ ਮਿੰਟੋ ਮਿੰਟ। ਕਿਧਰ ਕਿਤੇ ਨੂੰ ਬੱਸ ਜਾਂਦੀ ਜੇ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਲਗਾ ਹੋਊਗਾ ਬਾਈ। ਇਹ ਲੋ ਬਾਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸੇ ਬ੍ਰਿਜ ਕੇ ਉੱਪਰ। ਬਾਜੀ ਕਾਲ ਐ ਬਈ ਬੜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ? ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਬਈ, ਅਭੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰੇਂਗੇ, ਕੱਪੜੇ ਚੇਂਜ ਕਰੇਂਗੇ, ਫਿਰ ਮਾਥਾ ਟੇਕੇਂਗੇ। ਔਰ ਵੋ ਵਹਾਂ ਪੇ ਤੀਸਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਪੇ ਆਪਣੀ ਗਾੜੀ ਲਗੀ ਹੋਈ ਉੱਪਰ। ਪਾਣੀ ਕਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖੋ, ਅਭੀ ਯਹਾਂ ਸੇ ਪੱਥਰ ਗਿਰਾ ਥਾ ਔਰ ਇਹ ਪੂਰੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਥੀ, ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਬਣਾਈ ਗਈ ਇਹ ਵਾਲੀ। ਔਰ ਇਹ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਕੇ ਚਸ਼ਮੇ ਦੇਖੋ ਇਸ ਸਾਈਡ ਮੇਂ, ਇਹ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਮੇਂ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਮਿਕਸ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਇਸਦੀ ਧੂੰਆਂ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਵਹਾਂ ਸੇ ਵੀ ਯਹਾਂ ਸੇ ਵੀ। ਕੁਦਰਤ ਕੀ ਬੜੀ ਨਾਯਾਬ ਚੀਜ਼ ਬਣੀ ਹੋਈ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਲੰਗਰ ਤਿਆਰ ਹੋਤਾ ਨਾ ਸਾਰਾ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਔਰ ਸਟੀਮ ਸੇ ਤਿਆਰ ਹੋਤਾ। ਮੈਂ ਅਭੀ ਆਪਕੋ ਆਗੇ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਊਂਗਾ ਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਆਪਕੋ ਕੜੀ ਚਾਵਲ ਮਿਲਨੇ ਹੀ ਮਿਲਨੇ, ਜਬ ਮਰਜ਼ੀ ਆਪ ਆ ਜਾਓ। ਆਈ ਸਰੋਵਰ, ਸੰਤ ਸਰੋਵਰ, ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਵਾਲਾ ਜਲ। ਜਦੋਂ ਸਨੋਅ ਮੈਲਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਹ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ? ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਰੇਤ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਨਦੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਾਣੀ 'ਚ, ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਫਿਰਦਾ ਤਾਂ ਰੇਤ ਸਾਰੀ ਇਕੱਠੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਰੇਤ ਸਾਰੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਆਮ ਫਿਰਦਾ ਆਮ। ਪਹਿਲੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਹਾਤੇ ਥੇ ਬੰਦੇ, ਅਭੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਪਾਣੀ ਤੇਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਛੱਡ, ਠੰਡਾ ਬੜਾ ਹੀ। ਨੱਪੀ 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 ਇਸੀ ਬਾਰ ਹਮਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹਮ ਪੱਕੇ ਵੋ ਵਾਲੇ ਰੂਮ ਮੇਂ ਹੋਤੇ, ਵੋ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਰੂਮ ਹੈ ਨਾ ਯੇ ਵਾਲੇ। ਇਸ ਬਾਰ ਉਨਕੋ ਹਮ ਸਿਆਣੇ ਬਣੇ ਲੱਗਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਜਾਂ ਹਮਾਰੇ ਬਾਲ ਸਫੇਦ ਹੋ ਗਏ, ਇਸਕਾ ਚੱਕਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਔਰ ਯੇ ਹਮਾਰਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਸਥਾਨ। ਯੇ ਵਾਲਾ ਪੱਥਰ ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਨਾਰੇ ਕੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਖੜਾ ਯੇ ਵਾਲਾ ਮਲੱਗਾ। ਚੰਗੀ ਨੇੜੇ ਦੱਸਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਉੱਪਰ ਖੜੀ ਹੈ ਬਾਈ, ਬੰਦੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਗਏ। ਅਭੀ ਮਾਥਾ ਟੇਕੇਂਗੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਂ, ਫਿਰ ਜਾਏਂਗੇ ਮੰਦਿਰ ਮੇਂ। ਚਿਮਨੀ ਹੈ ਨਾ, ਚਿਮਨੀ ਕੇ ਪਾਸ ਮੇਂ ਸੇ ਐਸੇ ਪੱਥਰ ਆਇਆ ਥਾ ਔਰ ਵੋ ਨੀਚੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਥਾ ਐਸੇ, ਔਰ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਥਾ। ਯੇ ਦੇਖੋ ਆਗੇ ਨਾ ਬਨੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਯੇ ਵਾਲਾ ਯਹਾਂ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਬਨੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਐਸੇ ਪੱਥਰ ਆਇਆ ਥਾ ਔਰ ਐਸੇ ਨੀਚੇ ਗਿਰਾ ਥਾ, ਸਾਰੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਥੀ। ਔਰ ਯੇ ਵਾਲਾ ਬ੍ਰਿਜ ਮੈਨੇ ਕੱਲ ਵੀ ਆਪਕੋ ਬਤਾਇਆ ਥਾ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਉੱਪਰ ਸੇ ਪਾਣੀ ਗਿਆ ਥਾ, ਬ੍ਰਿਜ ਕੇ ਉੱਪਰ ਸੇ ਪਾਣੀ ਕਰੋਸ ਹੋ ਗਿਆ ਥਾ। ਅਭੀ 20 ਫੁੱਟ ਤੋਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੀ ਨੀਚੇ, ਇਤਨੀ ਇਤਨੀ ਡਾਊਨ ਹੈ ਅਭੀ ਪਾਣੀ। ਲੇਕਿਨ ਫਿਲਹਾਲ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇਤਨਾ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ ਥਾ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਪੱਥਰ ਨਿਕਾਲ ਕੇ ਨਾ ਅਭੀ ਨਦੀ ਕੋ ਸੈੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਦੀ ਕਾਫੀ ਆਗੇ ਤੱਕ ਜਾਤੀ ਹੈ ਵੋ ਦੇਖੋ। ਔਰ ਯਹਾਂ ਸੇ ਆਪਕੋ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਕਾ ਵਿਊ ਦਿਖੇਗਾ, ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਫੋਟੋ ਖਿਚਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਯਾਦਾਂ ਸਾਥ ਮੇਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਅਭੀ ਹਮ ਜਾਏਂਗੇ ਯਹਾਂ ਸੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਅੰਦਰ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਮਾਥਾ ਟੇਕੇਂਗੇ। ਯੇ ਜੋ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਨਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜੋ ਸਿੱਖੋਂ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਗੁਰੂ ਥੇ,
उनका गुरुद्वारा साहब है, ये उनका स्थान है। वो अपने दो चेलों के साथ में यहाँ पे आए थे, बाला और मर्दाना। उनकी फोटो सामने आपको दिखाई देती है, ये देखो। जिन्होंने भाई कुछ कमाना होता है ना, वो ऐसे बंदे होते हैं। ये देखो किन्ने टिकाने चढ़े ना, बचा हो गई इन्हें, फिर थले टिकाने ही पाड़ियाँ बाद लंगर छक लेने यार। तंदर कोई नहीं यार, कहाँ पे ऊपर बंद हो गया, लेकिन कहाँ पे थी पहले? कौन सा आपको दिखाऊंगा उंगली करके थोड़ा? वो वाला, ये वाली वाइट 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 आई। चल उठो ना, लंगर छक लेंगे पहले। ऐसे वाली बिल्डिंग होती ना, अपना दिल कुछ हो जाता देख के, ऊपर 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 वेख के सवाल लगन दे। कितने आए? 2, 4, 6 गालबाद जी। काकू गालबाद जी और आंदे मेरा भी दिख रही ये बस स्टैंड है, यहां का बस स्टैंड। आ भाई इथे पहला जांदे स्कूटर हो नहीं जांदे इथे। आ इथे सब्जी दुकान ताजी आंदी सब्जी, इथे लेने गोंगलू गोंगलू बनाने, ब्रोकली भी आंदी, मूली वे कितनी आई। इतने ताला मार के जाएंगे, जो मांगना ना वो मिलता बंदे नू, जॉइंट बैठ के डेबट है ना। और चार तारा होनी है इधरों, चार इधरों। उन्होंने बोला हुआ ताला तुला ना लगा के जाओ कोई भी यहाँ पे। वो आगे रहा ही नहीं है, ध्यान ना, और उतना पैर रखी हो हिलता ही। ये वाला गर्म पानी है और ये वाला ठंडा पानी है भाई। जब इस वाले पुल को भी टच किया था पानी, इसको भी। ये कितना होगा? 30 फुट होगा ये तो। फिर घर ये बाजार कैसा था उस टाइम पे? बाजार तो ठीक था भाई, पुल के हिसाब से देखो इतना इतना पानी हो गया था, पुल को टच किया पानी भाई। ऊपर जाके पुलिस को बता देना, पुलिस को बता देना, 3 बंदे खराब कर रहे हैं इधर। तेरे घर में फोटो पा देने, तेन उन्होंने साध लेना वापस। कुछ प्रोग्राम है आज, बसंत पंचमी है आज, खींचेंगे इसको। कितने बजे खींचेंगे? राम जी के ऊपर से। अच्छा, नीचे तक मान होगा, भर्त मलाप होगा, क्या बात है। शाम को 4 बजे हर साल बसंत पंचमी को। वैसे विशेष ऋषि थे तो फिर व्रत जी आते खड़ाऊँ लेके, उनके सिर में खड़ाऊँ होती है, फिर नीचे जाता रथ वो माथा टेको खड़ाऊँ लेके आते हैं राम जी के पास। अच्छा, इसलिए पूरा सजा रहे हैं आज इसको। पूरे 5 बजे तुरना, 5 बजे तुरना आज तक साथ में मणिकर्ण में बहुत पड़ी हुई है, सारे पाली है। मैं हाल है काकू बन गए जेंटलमैन सर, यहाँ पे ऑटोग्राफ देना। आई ड्राइवरी वे है आगे आ गया ना गड्डी, तुर के नहीं जाया जान दिया उबलन दिया। मैंने वैसे लेना नहीं था ये वाला, लेकिन इसमें सिर्फ एक ही चीज स्पेशल है कि ड्राइवर पीछे भी बात कर सकता है बंदों से जो पीछे बिठाए होंगे। ये देखो बारी बनी हुई स्पेशल, जीक दे बारियां खोल दी हैं ना, ऐसा ऐसा है, ऐसे गाड़ी है, 2 बारियां ऐसे गाड़ी। ਇਥੋਂ ਬੋਲਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਥੋਂ ਕੰਜ ਲਾਉਣਾ, ਇਥੋਂ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕੰਜ ਲਾਉਣਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਇਹਨੂੰ ਕੰਨ ਲਾਇਆ ਜੀ। ਆਹ ਸਰ ਜਲਦੀ ਆਓ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦਿਆ ਹਮਾਰੇ ਉੱਪਰ, ਉਹ ਚੱਕੀ ਜਲਦੀ ਪਹੁੰਚ ਭੇਜੋ। 5 ਦੇ ਦਿਓ ਸਰ, ਇਹ ਡਾਈਸ ਹੋ ਗਏ, 5 ਹੈ, 5 ਡਾਈਸ ਹੋ ਗਏ, 5 ਹੈ, 5 ਜਾਣਗੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸ਼ਿਵਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਮੰਦਿਰ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ। वो कितने पैसे पे थले ना, ये शिवजी महाराज की फोटो देखो कितनी बड़ी लगाई हुई है, और इसके नीचे सारा
इसमें सारा फूड बन रहा है, किसी में चावल होंगे किसी में कुछ होगा। जो कल रात को हमने लंगर खाया था ना वो सारा यहाँ पे रेडी होता है। इसमें चने भाई साहब, चने राइस चावल, तो इन्होंने अपने चावल बीच में रखे हुए हैं, पका रहे हैं इसको। कितने टाइम में हो जाएंगे? 10 मिनट बता रहे हैं। 10 मिनट पहले बाल ध्यान ना दे, गर्म बहुत ही हाथ सड़ जूगा ही, पैसे नहीं निकाल सकते। हर हर महादेव, वाह वाह वाह। बॉक्स लगाओ, बॉक्स पे छुपाया हो, उसे बॉक्स लगाई। कल रात को ऐसे लग रहा था जैसे यहाँ पे कोई नहीं होगा, लेकिन अभी देखो कितनी संगत होगी, पूरे ब्रिज के ऊपर रौनके रौनके लगी हुई है। अभी हम निकलेंगे यहाँ से, बढ़िया दर्शन हो गए, माथा भी टेक लिया, महादेव के मंदिर में भी चले गए, अभी वापस जाने की तैयारी है। एक एक कप चाय यहाँ पे बाकी है, पी के फिर निकलेंगे। ये गुरुद्वारा साहिब का इतिहास है, यहाँ पे पंजाबी में दिया हुआ है, हिंदी में आपको अभी मैं पढ़ाता हूँ। वहाँ पे ये काफी हिंदी में दिया हुआ है सारा। माता नैना देवी का ये जन्म स्थान है भाई, ये वाला। और उसके बाद में गुरु नानक देव जी आए थे बाले मर्दाने के साथ में, और उनके पास में आटा भी था, सब्जी भी थी, लेकिन बनाने के लिए आग नहीं थी। उन्होंने जब गुरु जी को बोला, गुरु जी ने बोला कि ये पत्थर पीछे करो, एक पत्थर पीछे किया, नीचे से गर्म पानी का चश्मा निकला। मर्दाने को बोला सारी रोटियाँ बना के पानी में ही डाल दे। जब पानी में डाली सारी रोटियाँ जो है ना वो डूब गई, तो मर्दाने ने बोला कि बाबा जी तो सारी डूब गई। तो फिर बाबा जी ने बोला कि एक रोटी ऊपर वाले के नाम की छोड़। जब उसने ऊपर वाले के नाम की एक रोटी छोड़ी तो फिर वो तैर के ऊपर आ गई। तो ये इसका इतिहास है, बाकी आप पढ़ लो अपने हिसाब से। और ये अणके यहाँ से ली इन्होंने, नाटक नाम चढ़दी कला तेरे पाड़े सरबत दा पला। भाई अगर आप किसी काम के लिए घर से निकले हो, आपका काम सही हो जाए, तो भाई उसका शुक्राना करना बनता है। तो जब भी हम आते हैं ना, जब भी इंडिया आते हैं, मैंने कल भी बताया, तो यही इनमें से ही बंदे होंगे मेरे साथ में, जो मजा और सुकून आता है ना यहाँ पे आके, वो जो बंदा आता है वही समझ सकता है। लेकिन जब भी हमारे घरों में रिवाज है सुबह गाड़ी चलानी है, आगे वाला गियर डाल के, चाहे हिला के ही पीछे कर लो, लेकिन आगे चलानी चलानी है, पीछे वाला गियर पहले नहीं डालना। तो ये ले लिया बाबा जी का नाम, गाड़ी भाई तुम अगला गियर आपको कोई ताकत नहीं रोक सकती, जब ऊपर वाले का हाथ आपके सिर के ऊपर है ना, तो फिर क्या मजा है किसी की। पांच अदकर वाली चाय, वाली चाय ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਕਸੌਲ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ 30 ਰੁਪਏ ਪਰਚੀ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਇਹ ਦਰਖਤ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੇ ਉੱਪਰ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਵੋ ਸਾਹਮਣੇ ਕਸੌਲ ਕਾ ਬੋਰਡ ਲਗਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਲਵ ਕਸੌਲ, ਇਸ ਪੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੇਂਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਮੈਮਰੀ ਰਹੇ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਇਹ ਮਾਨ ਲੇ ਕਿ ਹਮ ਕਸੌਲ ਗਏ ਥੇ। ਉਹ ਇੱਕ ਲੇਡੀਜ਼ ਹੈ, ਉਸਕੋ ਇਹ ਕਾਟ ਰਹਾ ਹੈ। ਹਾਂ, ਦਰਖਤ ਨਹੀਂ ਕਾਟਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਉਹ ਹਮਾਰੇ ਦੋ ਜੰਗ ਲੜਕੇ ਪੀਛੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਜੰਗ ਲੜਕੇ। बर्फ पै रही है, लिश्क रही है, बर्फ पै रही है, लिश्क रही है। कसौल में आओगे ना तो आपको ऐसे वाले मोटरसाइकिल हजारों मिल जाएंगे रेंट पे लेने के लिए। वो पास साला आ गया, पास साला, पास साला। मैं कल ही मैसेज आ रहा है, मैं जरूर मिलके जा रहा। इनका मैंने मैसेज देख लिया बाय चांस, फिर इनको मैंने रिप्लाई कर दिया। कहीं कहीं ना रोड ही सिंगल है, ये सारा खत्म हुआ पड़ा है वो हाड़ों के पानी से, ब्लड आए थे ना पहले।
चल उस्ताद लाइन देखो लगी जान दी गड्डियां दी ट्रक लगदा फस गया जी भाजी लोड बड़ा निकल गया हां तुर पिया जी आयशर आयशर छोटा ट्रक है पर वो करिए रोड बहुत खराब है भाई मंडी साहब गुरुद्वारा साहब है मंडी साहब वाह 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 क्या किस्मत है यार बाबा जी मैं ताड़े से अपने वास्ता करना भी जे मैं ही रहने गुरुद्वारा साहब जा गए हां जदों भी आई है तू की आई वाहेगुरु पूरी कृपा वेला बाबे दी है ना पहले स्नान करिए इथे नहीं स्नान करना इथे गुरु का लंगर इस तरफ था गुरुद्वारा साहब जहाँ पे हमने अंदर माथा टेका लेकिन अंदर वीडियो बनाने का अलाउड नहीं है खीर लंगर में काकू शुक्र है मैं तो भाई दो बार खा के आया हूँ खीर और किने किने ली दो बार काकू मैंने दो बार खीर ली है भाई पूरा दिन फ्री में मिलता है लेकिन जो इसमें अरदास हुई होती है ना भाई इसमें एक अलग ही मजा होता है एक अलग ही सुरूर होता है और क्यों ना खाएं भाई यहाँ से तो सब कुछ मांगने के लिए आते हैं तो यहाँ पे फ्री मिलता है तो क्यों ना खाएंगे बाहर भी रह सकते हैं लेकिन नहीं जब ऊपर वाले के घर में यहाँ पे रूम मिले हैं फ्री में तो क्यों रहेंगे बाहर क्यों भाई है ना जितना आपने बाहर खर्चा करना है उसका आधा भी यहाँ पे दे दोगे थोड़ा भी दे दोगे नहीं भी दोगे ना तो भी चल जाएगा खिलार लेंगे ट्रैक्टर खराब हो गया था बीजा नहीं कहना आंदो की हो गया उस्ताद चाबी गुम हुई चाबी तो ट्रैक्टर बंद हो गया चल आउन दे चाबी गुम होगी ट्रैक्टर वाले दी मिल गई बधाइयां मंडी शहर में आते थे हमको अंधेरा हो गया इसका नाम मंडी शहर है लेकिन अभी आपको ड्रोन से मैं कोशिश करूंगा थोड़ा सा दिखाने के लिए दिखाने की कि मंडी शहर कैसा दिखता है क्योंकि कल सुबह हम अर्ली मॉर्निंग यहां से निकल जाएंगे जिंदगी में सफर ही लिखे हुए हैं भाई चाहे वो हम कनाडा में देख लो आप आधी से ज्यादा बिहाइंड द व्हील्स ही निकल जाएगी चाहे वो ट्रक पे होते चाहे वो कार पे होते चलो ये वाले ड्रोन शॉट देखो और बताओ कैसे लग रहे हैं तो ये था भाई पूरा मंडी साहब गुरुद्वारा साहब और थोड़ा बहुत शहर का व्यू जो हम पहाड़ के ऊपर से ले सकें सफर तय करते हुए एक और मंजिल की तरफ और आज का व्लॉग यहाँ पे समाप्त करेंगे और आपसे लेंगे इजाज़त मिलेंगे कल सुबह आपको एक नए एपिसोड और नए व्लॉग के साथ में फिलहाल करते हैं आपको सत श्री अकाल तो लाइक करके जाना चैनल को सब्सक्राइब करो रब राखा और यहाँ पे मौसम बड़ा अच्छा ना गर्मी ना ठंड ये देखो की कहना फिर कई कैमरा ऑन किया मैं राती सारे घराड़े मारते ही ना हाँ। सवेरे उठ के कोई आंदा ही ओ मारदा कोई आंदा ओ मारदा अज सारे इको जिके आ वड्डे छोटे कोई नहीं जिन्ने घराड़ा मारे ओदे मुंडे च पेड़ जिन्नू पता लग गया ते सब तो वध तेरे ही पैणी आ कोई गल मैं मारू मारियो My body goes when you're touching my body goes I want